एवरीवन। तो आज आई हूँ मैं नरेंद्र नगर की दूसरी रूट से। अरे ये देखो इधर से कुछ इस तरह का दिख रहा है। नरेंद्र नगर बहुत प्यारा है, ये वाला रूट अच्छा लग रहा है। यहाँ पहाड़ों वाला रूट है। एक तो आता है ऋषिकेश से और ये आता है कट के आधे जंगल के रास्ते, ऋषिकेश वाले जंगल के रास्ते। और ये है खूबसूरत सा नरेंद्र नगर। देखो कितना प्यारा लग रहा है, बहुत सुंदर लग रहा है। यहाँ से देखने में कितना अच्छा लग रहा है। उधर देखो दोस्तों, वो देखो सनसेट भी होने वाला है। वो देखो सनसेट कितना प्यारा लग रहा है, देख सकते हैं कितना सुंदर लग रहा है पहाड़ों के बीच, खूबसूरत सा। और यहाँ प्रकृति नेचर इतना पसंद आ रहा है ना, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। ये तो बहुत सुंदर लग रहा है। आई लव माय पहाड़।